क्या कहा? याद कर रहे थे तुम? क्या कहा? याद कर रहे थे तुम? हाय, भूल गए थे क्या? हम तो कुछ देर हंस भी लेते हैं, हम तो कुछ देर हंस भी लेते हैं, दिल तो हमेशा उदास रहता है। अगर जिंदगी प्यारी है तो जिंदगी में कभी प्यार मत करना। कोई तो राह वो होगी। एक बात बोलूं दोस्तों, जब हमें किसी से सच्ची प्यार हो जाती है ना, तो उसकी झूठी बातें भी हमें सच्ची लगने लगती है। बेटा, जो तुम कुत्ते की तरह भौंकते हो ना, तुम्हें सच में कुत्ता ना बना दिया तो कहना। तेरा बाप आया।